ये सेंटीपीड की साइज़ देखो। और ये जो पीछे जो आप देख रहे हैं ये वाला पोर्शन, ये इसकी स्टिंग है। मैं इसको ट्राई करता हूँ मूव करने का, पर ये वेनेमस सेंटीपीड है तो थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि जो पीछे जो आप इसे देख रहे हैं स्टिंग, ये जब अग्रेसिव मोड में आता है तो ये काट सकता है और इसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा होती है। मैं कोशिश करता हूँ इसे हटाने की। देखिए देखिए